जी वालेकुम अस्सलाम। व्यूवर्स, आज फिर आपके लिए जो रूम हीटर्स है ये आपके लिए लेकर आए हैं जी सीको। और सीको के हवाले से जब भी बात होती है तो सीको इट्स नॉट लाइक कि ये सिर्फ हीटर्स बनाते हैं। सीको के डेप के आइटम्स, सीको का स्टैंड मिक्सर, सीको के जूसर, ग्राइंडर्स, चॉपर, श्रेडर, स्लाइसर, इवन जो ग्रेटर्स है उस तक की अगर हम बात करें, अब तो काफ़ी ज़्यादा रूम हीटर्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा वैरायटी इनकी इस वक्त मार्केट में आ चुकी है। इस तरह के जो कार्बन हीटर होते हैं या इसको आप समझ लें जो रॉड वाला हीटर जिसको नॉर्मली कहा जाता है, अगर इसकी हम बात करें 1200 वॉट में 300 का एक रॉड है इसका भी इसी तरीके से ये देखें, इसके अंदर भी तकरीबन इसमें जितने ऑर्ड लगे हुए ये भी 1200 वॉट का बनता है, ये भी 1200 वॉट का, ये भी 1200 वॉट का। ये भी रॉड हीटर है, ये भी रॉड हीटर है, ये भी रॉड हीटर। ये थोड़ा नॉर्मल क्वालिटी का है जिसको हेलोजन हीटर कहा जाता है, इसको क्वार्ट्स हीटर कहा जाता है और इसको कार्बन हीटर कहा जाता है। इसमें सबसे जो महंगे वाला है वो ये वाला है, हेलोजन टेक्नोलॉजी, जो जिसको कहते हैं क्रिएट फास्ट कंपेटेबल रूम हीटर फॉर पर्सनल वार्मथ। ये वाला जो इसका हिस्सा है ये बेसिकली आपकी लिविंग रूम को, आपके बेडरूम को एक नई जिद्दत और एक नई खूबसूरती और डिसेंसी देता है कि जो आप इसको लगाते हैं तो ये इट्स लाइक अ डेकोरेशन पीस। आपने जिस तरीके से कोई डेकोरेशन पीस रखा है या कोई रूम के अंदर आप डेकोरेशन के लिए, खूबसूरती के लिए कोई इस तरह की आइटम रखते हैं तो ये वो इस तरीके से आप उसको यूज कर सकते हैं। हाई क्वालिटी है, मेक यू लाइफ वार्म। ये बेसिकली SG720 इसका बेसिकली मॉडल नंबर है। 220 से 240 इसकी वोल्टेज है और वॉटेज की अगर बात करें 1200 वॉट का है। एक रॉड इसका तकरीबन 400 वॉट का है। आप 400, 800 और 1200 तीन उसके ऊपर आप उसको चला सकते हैं, अपने रूम की सेटिंग के हिसाब से आप उसको कर सकते हैं। सेफ्टी टिप और स्विच जो ऊपर लगा हुआ है कि अगर ये गिर जाता है, नीचे इसका एक वो सेफ्टी टिप लगा होता है, अगर ये गिर जाता है तो ऑटोमेटिकली ये बंद हो जाता है। तो नीचे कोई कारपेट है या कोई कपड़ा है, कोई चीज़ है तो उसको ये जलाए ना। इसके साथ साथ थर्मोस्टेट फंक्शन है, जिस टेम्परेचर पे आपने इसको सेट किया होगा उस टेम्परेचर पे आके ऑटोमेटिकली इसने बंद हो जाना है। और इसके साथ साथ ये फायर प्लेस या जिसको ये डेकोरेशन है, इसकी वजह से भी जो इसकी कीमत है वो इट्स लिटिल बिगर देन दिस वन। जो यूजुअल वैरायटी आती है इससे 6,500 रुपए का इसको डिस्प्ले के ऊपर ये अवेलेबल है। इसको आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। इसी में अगर नॉर्मल क्वालिटी के चाहिए ऑफिस यूज के लिए या कोई छोटा कमरा है तो इसमें इसी तरह का हेलोजन हीटर, ये भी विद जिसको हेलोजन टेक्नोलॉजी कहते हैं, ये भी तकरीबन आपको यहाँ पे अवेलेबल है। SG015 जो ये भी रॉड हीटर है और ये काफ़ी पुरानी शेप है, जो काफ़ी अरसे से ये इस वक्त मार्केट में इन है। ये तकरीबन 4500 रुपए का आपको यहाँ पे डिस्प्ले को हाजिर है, तो इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। इसके साथ साथ ये वाला जो क्वार्ट्स हीटर इनका है SG710, जो ये भी सीको GM कैमिस का एक बेहतरीन आइटम है। क्वार्ट्स हीटर है, मेक यू लाइफ वार्म। और इसका भी बेसिकली SG710 220 से लेकर 240 इसका भी वोल्टेज का ऑप्शन है। इसके अंदर 3 हीटिंग पावर है, 400, 800 और 1200। 400 पे चला सकते हैं, 800 पे चला सकते हैं और 1200 पे चला सकते हैं। और इसके अंदर जो एलिमेंट लगे हुए, क्वार्ट्स स्टील्स लगे हुए, वो 5 लगे हुए। इसके अंदर जो मूविंग के लिए ये नीचे आपको ये पैर आपको इसके नजर आ रहे, बेहतरीन तरीके से आप फर्श के ऊपर, कारपेट के ऊपर आप उसको बेहतरीन तरीके से मूव कर सकते हैं। 6 मंथ की जनाब इसकी हम अपनी तरफ से आपको वारंटी भी वो देखते हैं कि अगर हल्की फुल्की कोई ख़राबी आ जाती है तो इसको हम यहाँ पे सर्विस देने के लिए तैयार है। ये वाला तकरीबन 11,000 रुपए का सुपर डिस्प्ले को हमारे पास अवेलेबल है। तो तकरीबन 3 ये इस वक्त अब आपको जो क्वार्ट्स हीटर है, हेलोजन हीटर है और कार्बन हीटर है, 3 आपको डिफरेंट हमने इसमें बताए हैं। तो इसको आप यहाँ पे भी आके देख सकते हैं और इसके अलावा अपने घर भी इसको मंगवा सकते हैं।